ओम नमः शिवाय। हमारे किचन में ऐसे बहुत सारे मसाले हैं, जितने सारे सभी में कुछ ना कुछ मेडिसिनल वैल्यू रहता है। वो फूड के साथ साथ मेडिसिन के यूज़ में भी आता है। कोई भी मसाला ले लीजिए, किसी में एक से ज़्यादा भी फ़ायदे होते हैं। बस उसको सही तरीके से हमें यूज़ करना चाहिए, हमें अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए। ऐसा ही एक स्पाइस है जो मेथी है। मेथी के दाने, ये मेथी के दाने हैं। मेथी ऐसा ही एक है जो कि हमारे शरीर में वात पित्त कफ से जुड़े हुए जितने सारे रोग हैं, इसमें से स्पेशली विंटर में वात और कफ से रिलेटेड 73 डिजीज़ को ये क्योर कर सकता है, अगर आप उसको सही तरीके से हम यूज़ करते हैं। ये इसको हम मेथी, संस्कृत में उसको मेथी का और इंग्लिश में उसको फेनुग्रीक सीड बोलते हैं। उसका ये जो छोटा छोटा है, देखिए छोटा छोटा साइज़ का जो है, इसमें थोड़ा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर रहता है और वो यही अच्छा होता है। मैं आज उसको 2 पैकेट लेके आई हूँ। ये छोटा छोटा बहुत अच्छा क्वालिटी का है, जिससे मुझे मेथी का लड्डू बनाना है। मेथी के दाने में प्रोटीन, फाइबर, कैल्शियम, आयरन, पोटेशियम, मैग्नीशियम, जिंक के अलावा विटामिन बी, सी और कार्बोहाइड्रेट जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। यही वजह है कि मेथी के दाने कई रोगों को दूर करने में मदद करता है। मेथी को हम ऐसे डायरेक्ट मेथी के दाने के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं, और मेथी का ये स्प्राउट है, स्प्राउट के रूप से यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए मेथी कितना अच्छा हुआ है। इसी ऐसे ही कुछ स्प्राउट को मैंने गमले में डाल दिया। अब देखिए ये गमला 1/2 इंच का, ये ज़्यादा नहीं है, लेकिन अब कितना अच्छे तरह से वो मेथी हुआ है, आप देख लीजिए। अभी इसको आप सब्जी, पराठा और जिस सलाद में जिससे भी चाहे खा सकते हैं। एक मुट्ठी मेथी में कितना हुआ है आप देख सकते हैं। मैं आपको लाइव दिखाने के लिए ही उसको टेबल पे रखी हूँ। ये बाहर रखा हुआ था, अभी मैंने उसको लाके टेबल में रखी हूँ। आप देखिए कितना सुंदर मेथी हुआ है। और ये कोई स्पेशल सीड्स मैंने मार्केट से नहीं लाई हूँ, जो मैं यूज़ करने के लिए मेथी लाई हूँ, इसी को बस उसमें मिट्टी में डाल दी हूँ। इसमें कोई खाद नहीं है, वो कम्प्लीटली ऑर्गेनिक है। ये विंटर है, विंटर में ये मिलता है। ये ऐसे तो हम मेथी का जो स्प्राउट है या मेथी का पाउडर या मेथी का पानी हम कभी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये जो ग्रीन मेथी है, जो स्प्रिंग मेथी है, साग है, वो सिर्फ ही 3-4 महीना मिलता है। इसीलिए आप ये विंटर में जितना चाहे उसको यूज़ करना चाहिए। अब मेथी का बेनिफिट हमारे 73 डिजीज़ में स्पेशली बेनिफिटेड होता है। हार्ट के लिए, डायबिटीज़ के लिए, लीवर के लिए, किडनी के लिए, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट है, फाइबर है, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी है और विटामिन मिनरल्स भी है। तो इतने सारे फायदे, जहाँ एंटीऑक्सीडेंट हो, एंटी इन्फ्लेमेटरी हो और फाइबर हो, वो कोई भी चीज़ हो, वो सुपर फूड हो जाता है। तो मेथी को हम सुपर फूड भी बोल सकते हैं। बस इतना ही है कि जिसको पित्त का प्रॉब्लम है उसको नहीं यूज़ करना चाहिए। मेथी को ऐसे मेथी का जो मेथी दाना और मेथी का साग और मेथी का स्प्राउट अंकुरित, ये अगर हम देखें तो इनमें से सबसे ज़्यादा फायदेमंद होता है ये मेथी का अंकुरित मेथी, स्प्राउटेड मेथी। इसमें डेफिनेटली, क्योंकि ये जब अंकुरित हो जाता है, इसमें पोषक तत्व बढ़ जाता है। ऐसे सिंपल, ये देखिए मेथी है, मेथी को मैंने पानी में भिगा दिया हूँ और पानी का कलर आप देखिए येलो हो गया है। उसको आप छान के पी लीजिए सुबह सुबह खाली पेट। उसको बॉयल करके आप चाय जैसे भी पी सकते हैं और ऐसे खाली सिंपल भी पी सकते हैं। मेथी का जो नेचर है वो हॉट है, उष्ण है। तो जब कफ और बात कोल्ड की वजह से होता है, ये इसे सब दूर करता है। कफ के लिए रामबाण है। इसीलिए स्पेशली विंटर में कफ और वात का आग्रहट ज़्यादा होता है, इस वजह से ये विंटर में उसका ज़्यादा यूज़ किया जाता है। मेथी का लड्डू यूज़ करते हैं, मेथी का पानी, मेथी का साग और स्प्राउटेड मेथी। मेथी डायबिटीज़ के लिए तो बहुत बहुत अच्छा है, ये हार्ट के लिए भी बहुत अच्छा है। मेथी में ये स्पेशली डायबिटीज़ के लिए ये स्प्राउटेड मेथी ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि ये आश्चर्यजन के रूप से फ़ायदा पहुंचाता है।
मेथी हाई ब्लड शुगर लेवल को कम करने की क्षमता रखता है। मेथी के दाने इंसुलिन का उत्पादन करने में मदद करता है और इसमें अमीनो एसिड का बहुत अच्छा सोर्स है, इसीलिए ये स्प्राउटेड मेथी ज़्यादा फायदेमंद होता है। मेथी हार्ट के लिए भी बहुत अच्छा है क्योंकि ये ट्रिग्लिसराइड को कम करता है, तो हार्ट डिजीज से भी हमें सेव करता है। मेथी में जो एंटी ऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ है, वो स्किन के लिए भी बहुत अच्छा है, हेयर के लिए भी अच्छा है। उसको आप स्किन में भी यूज़ कर सकते हो। उसके पानी से आप फेस पैक बना सकते हैं, इसको पीस के उसको फेस पैक बना सकते हैं। तो ओवरऑल हमारे हार्ट के लिए, किडनी के लिए, ब्रेन के लिए और स्किन के लिए, हर चीज़ के लिए मेथी बहुत अच्छा है। मेथी को यूज़ करना चाहिए और यही टाइम है कि मेथी को आप यूज़ कीजिए। और ये इम्पोर्टेंट बात है कि उसको हम इंटरनल भी यूज़ कर सकते हैं और एक्सटर्नल भी। एक्सटर्नल जैसे हम कहीं स्वेलिंग है, दर्द है, तो आप इसको पीस के थोड़ा गर्म करके आप उसमें लेप जैसे लगाएंगे तो वो भी आपको बहुत रिलीफ देता है वो पेन से। और ये मेथी का जो लड्डू, जैसे हम ये लड्डू बनाएंगे विंटर के लिए, ये मेथी का लड्डू स्पेशली बहुत इम्पोर्टेंट है। मेथी जो फीडिंग मदर है, जो अभी अभी डिलीवरी किए हुए हैं, उनको ये मेथी बहुत फ़ायदेमंद करता है। उनका ब्रेस्ट फीडिंग जो है, ब्रेस्ट मिल्क प्रोड्यूस करने में हेल्प करता है, ज़्यादा मिल्क प्रोड्यूस होता है। और जो डिलीवरी के टाइम पे जो यूट्रस में जो स्वेलिंग, अंदर से कुछ टॉक्सिन रह जाता है, उसको भी डिटॉक्स कर देता है। और ये अगर मदर यूज़ करता है मेथी का किसी भी फॉर्म में, वो बच्चों को भी बहुत हेल्पफुल होता है। बच्चों को बोन स्ट्रांग होता है, बच्चों को वज़न बढ़ता है और बच्चा भी हेल्दी रहता है। इसीलिए हमारे ट्रेडिशन में ऐसा है कि जैसे ही कोई लेडीज़ को बच्चा होता है तो उसको मेथी घी और गुड़ में आटा से मिला के लड्डू बना के इसको खिलाते हैं, यही वजह है। तो आप ये विंटर में मेथी का ड्राई रोस्ट करके उसका पाउडर बना के, लड्डू बना के आप उसको घी में खा सकते हैं। उसका पानी बना के सुबह डाल पी सकते हैं, उसका स्प्राउट खा सकते हैं। और ये साग आप ज़रूर यूज़ कीजिए, हेल्दी रहिए, हटी रहिए। जैसे भी हो, जिस तरीके से भी हो, मेथी को आप यूज़ कीजिए। बस इतना ध्यान रखिए, अगर आपको कोई अल्सर है पेट में, कोई पेप्टिक अल्सर या कोई भी अल्सर हो या कहीं से भी खून निकल रहा हो, तो आप उसको यूज़ मत कीजिए। मेथी खाइए, हेल्दी रहिए। मेथी का साग का ये देखिए मैं कितना अच्छा सा बनाई हूँ। आप इसको, मैं आपको इसलिए दिखा रही हूँ कि आपको ईजीली, बहुत ईजीली आप अपने घर में, गार्डन में अगर स्पेस है तो बना सकते हैं, नहीं तो इसे गमले में बना सकते हैं। आप देखिए, इसे आप तोड़ के आप पराठा बनाएंगे तो क्या मस्त लगेगा, पराठा, पूरी, कुछ भी। तो मेथी का यूज़ कीजिए विंटर में। हेल्दी रहिए, हार्टी रहिए, खुश रहिए। अरे यही तो हम चाहते हैं। लव यू ऑल।